अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं आप सबका मेज़बान वारिस अली बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह आज पीर की मंडी लगी हुई है मोहम्मदपुर। आज जो तारीख़ है 16 तारीख दूसरा महीना सन 2020। माशाल्लाह ये आपको आज ये मुंदरे दिखा रहे हैं। माशाल्लाह इनकी जो एज है 6-6, 7-7 महीने एज है इनकी। कजले भी हैं और कक्के भी हैं। माशाल्लाह नकोड़ भी अच्छे हैं इनके, ये आप चेक कर सकते हैं। ये देखें नकोड़ भी आप चेक करें। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आला चीज़ है। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता करें, इंशाल्लाह मिल जाएंगे। अगर मेरे पास खड़े होंगे, सेल हो गए होंगे तो आपको मैं बता दूंगा। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए। माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें ये आप देख सकते हैं। ये कुल टोटल 6 दाने और भी खड़े हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। 5-5 माह 6-6 माह वाले भी खड़े, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इधर करें यार, ये टोटल 6 दाने हैं माशाल्लाह। इनकी 7-7, 8-8 महीने, 6-6 महीने एज है माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें और इनकी प्राइस आपको मुनासिब करते हैं माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह, खूबसूरत से खूबसूरत अच्छे नकोड़ हैं, कजले भी हैं, कक्के भी हैं इनमें। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। जो भाई मेरे फार्म पे आना चाहता है ज़रूर आ सकता है। फार्म का माल भी दिखाऊंगा आपको, जानवर दिखाऊंगा, अपने जानवर भी जो खड़े हैं मेरे फार्म पे। अगर वो पसंद नहीं आए तो फिर आपको मंडी का विज़िट भी कराऊंगा। 7 दिन ही मंडी लगती है माशाल्लाह। हफ्ते के 7 दिन है ना, अलग अलग जगहों पर माशाल्लाह मंडी लगती है। माशाल्लाह इनकी प्राइस भी आपको मुनासिब करेंगे। इनका 30-30 हज़ार मांग रहे हैं, ये आपको फाइनल 25-25 हज़ार के मिलेंगे फाइनल। खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। ये देखें ये कजला मुंदरा है, खूबसूरत चीज़ है। नकोड़ भी चेक करें इसका माशाल्लाह। ये देखें नकोड़ भी आप इसका चेक करें, खूबसूरत प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। ये आपको 25-25 फाइनल मिलेंगे। मज़ीद भी कमी पेशी करा दूंगा जितनी मुझसे होगी। कोशिश करते हैं कि कस्टमर को खाली ना कस्टमर कोई भी रब्ता करे खाली ना जाए। कोशिश करते हैं जितनी भी हमसे कमी पेशी होगी इंशाल्लाह करा दें वो भी आपको। माशाल्लाह 17-18 मुंदरे ये हैं। ये इनकी जो एज है वो 5-5, 6-6 महीने इनकी एज है। खूबसूरत चीज़ें ये आप देखें माशाल्लाह। इनकी 6-6, 5-5 महीने एज है माशाल्लाह। और ये इनकी जो प्राइस है वो आपको फाइनल 15-15 हज़ार में लग जाएंगे फाइनल। खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह ये आप देख सकते हैं। ये आपको फाइनल 15-15 हज़ार के लगा देंगे जिस भाई को भी चाहिए। ये इसी कुर्बानी पे लगने वाले हैं। वैसे तो मुंदरा 7 महीने का भी लग जाता है। इनकी जो एज है वो 5-5, 6-6 महीने एज है। ये आपको फाइनल 15-15 खड़े सामने वाला है। ये देखें माशाल्लाह, एक दूसरा कला करा। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है, प्यारी चीज़ है। ये आपको फाइनल जो भी खड़े हैं ना, ये आपको फाइनल पुट्ठे के हिसाब से 15-15 हज़ार में लग जाएंगे माशाल्लाह। मज़ीद कमी पेशी करा दूंगा जितनी मुझसे होगी। अगर आप एक का कहेंगे तो एक की प्राइस वो अलग होगी। और 8 मुंदरे ये हैं माशाल्लाह। इनमें कक्के भी हैं और कजले भी हैं माशाल्लाह। ये टोटल 8 खड़े हैं, 8 मुंदरे ये भी हैं। ये भी जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। इनकी जो एज है 3-3 महीने, 3-3 महीने एज है। ये आपको फाइनल 10-10 हज़ार के लगेंगे। इनका फाइनल 10-10 हज़ार है, कोई कमी पेशी नहीं है। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह ये भी आपको मिल जाएंगे। मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता करें इंशाल्लाह ये। और ये देखें चक्की वाले मुंदरे माशाल्लाह। इनकी जो एज है 3-3 महीने एज है, 3-3 महीने। ये आपको फाइनल 5-5 हज़ार के लगेंगे, फाइनल 5-5 हज़ार, कोई कमी पेशी नहीं है। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। ये फाइनल आपको 5-5 हज़ार के। ये देखें माशाल्लाह खूब। ये चक्की वाले मुंदरे हैं, चक्की वाले। इनकी जो कितनी दाने हैं ना, ये 22 कुल टोटल 22 दाने हैं। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह ये आपको फाइनल 5-5 हज़ार के लग जाएंगे। इनका फाइनल है, कोई कमी पेशी नहीं है। चक्की वाले मुंदरे हैं माशाल्लाह, ब्रांड भी अच्छे हैं इनके। ये देखो जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह रब्ता कर सकते हैं मेरे व्हाट्सअप नंबर पर। आप 20 लें, 30 लें, 10 लें। इनकी जो प्राइस है वो फाइनल 5-5 हज़ार। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत प्रिंट है ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत प्रिंट है माशाल्लाह। लाल में है, ब्लैक वाइट भी है माशाल्लाह। ये फाइनल 5-5 हज़ार के हैं। इनकी कोई कमी पेशी नहीं। ये देखें माशाल्लाह, जो आपको बोलते हैं 12-12 हज़ार ये सब झूठ है। ये आपको 5-5 हज़ार के लगेंगे, फाइनल 5-5 हज़ार के।